हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं रुबाना नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। मंजिलों से अपने कभी डर न जाना, रास्तों की परेशानियों से टूट न जाना। मंजिलों के अपने कभी डर न जाना, रास्तों की परेशानियों से टूट न जाना। जब भी जरूरत हो जिंदगी में किसी अपने की, जब भी जरूरत हो जिंदगी में किसी अपने की, एक दोस्त भी है तेरा ये भूल न जाना। एक दोस्त भी है तेरा ये भूल न जाना।